وبئس الذي المتصل منا إلى الإمام الحمام أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل بن إبراهيم جعفر البخاري رحمه الله تعالى عليه ونفعنا الله تعالى بعلومه آمين. جي باب من قعد حيث قال رحمه الله باب من قعد حيث ينتهي به المجلس ومن رأى فرجة في الحلقة فجلس فيها قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره عن أبي واقد الليثي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل ثلاث نفر فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد قال فوقفا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها وأما الآخر فجلس خلفهم وأما الثالث فأدبر ذاهبا فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم عن النفر الثلاث أما أحد ثلاثة أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه وأما الآخر فعرض الله عنه. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے باب قائم کیا باب و من قعد حیث ینتہا به المجلس ومن رأى فرجۃ فی الحلقۃ فجلس فیہا. امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس باب میں دو مسئلے ہمارے سامنے ذکر کر رہے ہیں. باب اس سب کے متعلق کہ بیٹھ جائے حیث ینتہی بہ المجلس جہاں مجلس ختم ہوتی ہے اور جو سست کے دیکھے فرجہ اور کشادگی کو مجلس میں حلقہ میں فجلس فیہا پس وہ وہاں پر بیٹھ جائے. مصنف رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہاں پر آداب علم کے آداب کو تمہارے سامنے ذکر کیا. ادب یہ بہت ہی زیادہ ضروری اور بہت ہی زیادہ مناسب چیز ہے. فارسی میں بھی تم نے سنا ہوگا کہ با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب. جتنا زیادہ ادب اور احترام کیا جائے گا اتنا زیادہ فائدہ ہوگا اور جتنی بے ادبی ہوگی اتنی محرومی ہوگی. ہر چیز کا ادب الگ الگ ہوا کرتا ہے. استاد کا ادب ہے، کتاب کا ادب ہے، مدرسہ کا ادب ہے، درسگاہ کا ادب ہے، غرض کے ہر ہر جگہ کا ادب الگ الگ ہوا کرتا ہے اور اسی میں اس ادب کو ملحوظ رکھنے سے فائدہ ہوتا ہے. بہرحال ادب یہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ہر چیز کی کیا کیا حیثیت ہے، کیا کیا ادب ہے، وہ ساری چیزیں سکھلائی ہے. ابھی ایک قصہ مجھے یاد آیا کہ حضرت شیخ نور اللہ مرقدم فرمایا کرتے تھے کہ میرے پڑھنے کے زمانے میں دیوبند میں بہت بڑے بڑے اہم اساتذہ حدیث کا درس دیا کرتے تھے. شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن رحمۃ اللہ علیہ دیوبند میں تھے. حضرت فرماتے تھے کہ میرا بھی جی چاہتا تھا کہ میں ان سے بھی علم حاصل کروں یا ان کے پاس بھی جا کر پڑھوں حدیث کو، لیکن میرے والد کی مجھے اجازت نہیں تھی. میرے والد صاحب نے مجھے کہا کہ اگر تم نے جون سا بھی کوئی ادب پڑھنا ہو، جون سا بھی کوئی فن پڑھنا ہو، جس سے چاہے تم پڑھ سکتے ہو، لیکن حدیث کا فن جو ہے، حدیث کا سبق جو ہے، وہ صرف دو آدمی سے پڑھنے کی تمہیں اجازت ہے. ایک تو مجھ سے یعنی حضرت مولانا محمد یحییٰ صاحب سے، اور دوسرا حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے. ان دو کے علاوہ تمہیں کسی دوسرے کے پاس حدیث کا درس لینے کی اجازت نہیں ہے. اور پھر وجہ بھی بتائی، اور وجہ یہ بتائی کہ تو ہے بڑا بے ادب آدمی، میرا تو ادب کرے گا مار کے ڈر سے، اس لیے کہ حضرت شیخ نور اللہ مرقدو کو ان کے والد بہت زیادہ مارا اور پیٹا کرتے تھے، اس لیے فرمایا کہ میرا ادب تو کرے گا تو مار کے ڈر سے، اور اپنے شیخ کا ادب یعنی حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری رحمۃ اللہ جو ان کے پیر تھے، کہا کہ تو شیخ کا ادب کرے گا تیرے شیخ ہونے کی وجہ سے. چنانچہ حضرت شیخ نور اللہ مرقدو کا ادب کا حال یہ تھا کہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ جس کمرے میں میرے شیخ رہتے تھے اس کمرے کے چھت کے اوپر بھی میں نے قدم نہیں رکھا، کہیں میرے قدم کے نیچے میرا شیخ کا کمرہ نہ آ جائے. یہ تو حضرت شیخ فرمایا کرتے تھے. ہمارے پڑھنے کے زمانے میں حضرت شیخ کے شیخ کا جو کمرہ مزار العلوم میں تھا اس کی مرمت کی گئی، اور مرمت کرنے کی وجہ سے پلاسٹر وغیرہ اکھیڑا گیا. حضرت شیخ نور اللہ مرقدم نے مدرسے میں خط لکھا
कि मेरे शेख के कमरे में जो ये प्लास्टर वगैरह निकाला जा रहा है, जो फेंका जाएगा, मैं उसको खरीदना चाहता हूँ, मुझे बेच लो। और सारा हजर शेख ने खरीद लिया और खरीद कर अपने इस्तेमाल में अपनी जगह पर लिया। कहा कि ये मेरे शेख यहाँ पर रहते थे, मेरे शेख, ये शेख का अदब था। तो इनके वालिद फरमाया करते थे कि हदीस का सबक तुमको मेरे पास पढ़ने की इजाज़त है या मौलाना खलील अहमद साहब सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह के पास। इनके अलावा अगर तुमने किसी दूसरे के पास पढ़ा तो तू है बेअदब। अगर जरा से भी तुमने उसकी बेअदबी की तो बेअदबी करने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला उस फन से महरूम कर देते हैं। इस वजह से मैं पसंद नहीं करता कि तुम हदीस से महरूम हो जाओ। बहरहाल ये अदब का तकाजा है। हजरत मौलाना अनवर साहब कश्मीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, इनके हालात में लिखा है, हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने लिखा है कि इंतकाल से कुछ दिन पहले, बीमार थे, तबीयत खराब थी, और मैं उनकी इबादत के लिए गया, जाकर देखा तो हजरत मौलाना अनवर साहब कश्मीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह उस हालत में भी, उस बीमारी में बैठने की ताकत नहीं है, उस हालत में भी किताब के सामने दो जानू होकर बैठकर किताब का मुताला कर रहे हैं। हजरत ने फरमाया कि मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। खैर बहरहाल इन्हीं के इस किस्से में ये भी है कि हजरत अनवर शाह साहब कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह किताब का भी इतना एहतराम करते थे कि जैसे हिंदुस्तानी नुस्खों में हाशिये टेढ़े तरीके पर लिखे गए होते हैं, जब आदमी देखता है तो किताब को घुमा लेता है, किताब को अपने ऊपर रख लेता है। फरमाते थे कि वो किताब को अपनी मंशा के मुताबिक घुमाना ये भी उस किताब की बेअदबी समझते थे। इस वजह से जब जो टेढ़े लिखे हुए हाशिया देखना होता था तो खुद घूमकर वहां पर जाकर हाशिया देखा करते थे। बहरहाल ये बहुत सारे आदाब की चीजें हैं। आजकल चूंकि हम लोगों में इस मौजूदा हालत की वजह से क्या है, अदब का अहतमाम ही नहीं रहा, न उस्ताद का अदब है, न किताब का अदब है, न जगह का अदब है, इस वजह से ये जो महरूमी है वो हमारे सामने है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस तर्जमतुल बाब में दो बातें, दो मसले तुम्हारे सामने जिक्र किए कि मजलिस से इल्म हो, यानि कोई अच्छी जगह हो, अच्छी मजलिस हो, तो उस मजलिस में जाकर बैठने का या उस मजलिस में जाकर किस तरीके से फ़ायदा हासिल करना चाहिए, उसका तरीका क्या है, वो इस बाब में जिक्र किया और कहा कि मन कादा है इंतहा। जब मजलिस में तुम जाओ, जो इल्मी मजलिस हो, तो उस सूरत में वहाँ पर जहाँ तुम्हें जगह मिल जाए बस वहाँ बैठ जाया करो। ये मसला तुम्हें मालूम होगा और ख़ास करके यहाँ क्या है, फ़िक़्ह की किताबों में जिक्र भी किया गया है कि मस्जिद में जब जाओ तो खाली जगह हो। असल मसला तो ये है कि पहली सफ़ को पूर करो, पहली सफ़ पूर हो जाए फिर इसके बाद दूसरी सफ़ को पूर करो, दूसरी सफ़ पूर हो जाए फिर इसके बाद तीसरी सफ़ को पूर करो। लेकिन अगर आजकल तो ऐसा नहीं होता। बहरहाल अगर कोई आदमी गया और जाकर सफ़ें आगे पूरी हो गई हैं, लेकिन अपनी जगह को हासिल करने के लिए गर्दन को फलान कर वो जाता है, तो ये गर्दन को फलान कर जाना ये बेइज्जत बेअदबी है। उस आदमी की जिसके गर्दन के ऊपर से तुम जा रहे हो उसकी बेअदबी होती है। इस वजह से फुकहा ने लिखा है कि जहाँ जगह मिल जाए वहाँ बैठ जाओ। हाँ, आगे अगर खाली जगह है तो फिर उस सूरत में तुमको गर्दन फलान कर जाने की जरूरत इजाज़त है। इस वजह से कि उन्होंने खुद अपना एहतराम छोड़ा, वो खाली जगह क्यों छोड़ी, उनको वहाँ बैठ जाना चाहिए था। इस वजह से यहाँ दरसगाह में भी कोई किसी के कोई जगह मुतय्यन नहीं है, जो जगह पहला पहुंच जाए वो उसकी जगह होती है। इस वजह से क्या है, जगह को करीब से कहीं पहले पूर करना चाहिए। अब अगर तुम मजलिस में जाओ और जगह पूर हो गई है और तुम कहो कि मेरी ये जगह, मैं रोजाना यहाँ बैठा था, इस वजह से हटो या आगे बैठ जाओ, तो ये खिलाफ अदब है। इस तरीके से नहीं होना चाहिए, बल्कि जहाँ जगह मिल जाए वहाँ पर बैठ जाना चाहिए। मन कादा हई सोयंता बिहिल मजलिस वमन राफुर जतन फिल हल्का। और इसी तरीके से उसमें अगर कहीं आगे खाली जगह मौजूद हो, वहाँ पर कोई बैठा हुआ नहीं है, तो फिर उस सूरत में उस खाली जगह को पूर करने के लिए अगर तुम जाओ तो ये जाना दुरुस्त है और जाना सही है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इन्हीं भी मजलिस का या क्या है दरसगाह में बैठने का जो अदब है वो हमारे सामने यहाँ पर जिक्र किया। इस सिलसिले में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो हदीस इस्तिदलाल में पेश की है उसका तर्जमा बताने से पहले
या मैं उसको मुख्तसर सा वो वाक़या तुम्हारे सामने जिक्र कर रहा हूँ, उसको याद रखे। और वो ये कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा थे, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहि मजमईन हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे हुए थे और हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम व तालुम वगैरह के मामलात कर रहे थे, जैसा क्या मतलब हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में होता है। थोड़ी देर हुई कि तीन आदमी दाखिल हुए, उनमें से एक आदमी ने देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की मजलिस लगी हुई है, तालीम व तालुम का मसला चल रहा है, इस वजह से वो एहतमाम किया उसने और एहतमाम करके जहां खाली जगह थी उस खाली जगह को उसने पूर किया और खाली जगह पर जाकर बैठ गया। दूसरा जो आदमी था, दूसरा उस दूसरे आदमी ने देखा और देखने के बाद उस जरा शशोपन में पड़ गया, वो क्या करूं क्या ना करूं। आमतन आजकल हमारे यहाँ भी ऐसा होता है, मस्जिद में तकरीर हो रही है, मस्जिद में तालीम हो रही है, कोई आदमी देखता है और इधर उधर देखकर कोई एहतमाम के साथ जाकर बैठ जाता है और कोई कहता है कि चल इसमें क्या है, और फिर चलो नहीं लोग देखेंगे कि ये शर्मा जाता है कि लोग देखेंगे मेरे मुतालिक क्या कहेंगे, इसलिए वो शर्मा शर्मी से बैठ जाता है। और बाद ऐसे भी होते हैं कि इधर देखा उधर देखा और बेएतनाई की, बेपरवाही की और बेपरवाही करके चले जाया करते हैं। आमतन हर मजलिस में ऐसा होता है। यहाँ पर भी ये तीन साहबी जो आए, तीन आदमी जो आए, इनमें से एक ने तो एहतमाम किया और एहतमाम करने के बाद जहां आगे से आगे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब उसको जहां जगह मिल गई उसने उस जगह को हासिल कर लिया और बैठकर अनवारात और बरकात और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस से उसने फायदा उठाना शुरू किया। दूसरा आदमी जो था वो शशोपन में पड़ गया, बैठूं ना बैठूं, बैठूं ना बैठूं, फिर उसके दिल में ख्याल आया कि मैं अगर चला जाऊंगा तो लोग क्या कहेंगे, साहबा क्या सोचेंगे, इस वजह से उसने शर्म की और शर्म करके जहां जगह उसको मिली आखिर में वहां आखिर में जाकर वो बैठ गया और बैठकर उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस को सुनना उसने शुरू किया। तीसरा आदमी जो था उसने भी देखा और देखने के बाद ना तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस का एहतमाम किया, न लोगों से शर्म की, बेएतनाई की, बेपरवाही की और जैसा दाखिल हुआ था वैसे ही चला गया। वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस का इख्तिताम हुआ तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी आपकी ये जो मजलिस चल रही थी इस मजलिस में तीन आदमी आए और उनका ये वाक्या हुआ जो मैंने अभी तुम्हारे सामने जिक्र किया। पहला आदमी उसने आपका, आपकी मजलिस का, इल्मी बातों का, अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम का शौक जाहिर किया और शौक जाहिर करके बड़े अहतमाम से जहां उसको अच्छी तरह से अच्छी जगह मिली उस जगह पर बैठ गया। अल्लाह जल्ला जलालहू व मन वालों ने आपके और इल्मी बातों के जज्बा और शौक की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी मगफिरत फरमा दी। दूसरा आदमी जो था वो दूसरा आदमी शर्मा शर्मी की वजह से बैठ गया, अल्लाह जल्ला जलालहू व मन वालों ने भी शर्मा शर्मी ने उसकी भी मगफिरत फरमा दी, यानी जब सबकी मगफिरत फरमा दी तो उसकी भी मगफिरत फरमा दी। उसकी बेएतनाई को वगैरह को उन्होंने क्या अल्लाह तबारक व तआला ने माफ कर दिया और उसको भी मगफिरत फरमा दी, उसको भी फायदा पहुंचा दिया। तीसरा आदमी जो था उसने न तो आपकी मजलिस का एहतराम किया, न मस्जिद का एहतराम किया, न अल्लाह की बातों का एहतराम किया, बेएतनाई की और छोड़कर चला गया। अल्लाह जल्ला जलालहू ने भी उससे बेएतनाई बरती और इन पूरी मजलिस वालों की मगफिरत की लेकिन उसकी मगफिरत नहीं फरमाई। ये वाकया इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला ने हमारे सामने यहाँ पर जिक्र करेंगे और इस वाकये को याद रखने के बाद अब इसमें जो क्या है मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूँ। अबी वाकिद लैसी रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अबू वाकिद लैसी रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दरमियान में कि वो बैठे हुए थे मस्जिद में,
वन्नासु माहू और लोग यानी सहाबाए किराम हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ फरमा थे। इज अकबला सलासतो नफरिन, सलासा माने तीन नफर माने जमात, तीन आदमी की जमात मस्जिद में दाखिल हुई। फअकबला इस्नान इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनमें से दो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस की तरफ मुतवज्जे हो गए और हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठ गए। वज़हब वाहिदुन, और तीसरा था वो तीसरा चला गया। काला फवकफा अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काला फवकफा अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस इस तरीके से जब इंतहा को पहुंच गई, खत्म हो गई, तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फवकफा अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फअम्मा अहदहुमा, बस वो दोनों आए और आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े रहे। खड़े रहने के बाद एक ने तो रआ फुरजतन फिल हल्का, हल्का में जो मजलिस लगी हुई थी उस मजलिस में आदमी की जगह खाली महसूस की, तो उसने फजलसा फीहा, उस हल्के में उस जमात में दाखिल होकर वो जो खाली जगह थी उस खाली जगह के ऊपर वो बैठ गया। वमल आखर, और दूसरा आदमी जो था फजलसा खल्फहुम, जहाँ सबसे आखिर में जहाँ उसको जगह मिली उस जगह पर जाकर बैठ गया। दोनों में फर्क ये है कि पहले आदमी ने तो एहतमाम किया, एहतमाम करने के बाद अच्छी जगह तलाश की और अच्छी जगह जाकर उस तरीके से जो फुर्जा खाली था उसमें बैठ गया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह का तर्जमतुल बाब से साबित हो गया कि अगर किस मजलिस में जाओ, कोई कुर्सी आगे खाली हो, कोई जगह आगे खाली हो, तो उस सूरत में उस जगह पर जाकर बैठ जाना चाहिए। और जो बातें बताई जा रही है ये सब अल्लाह तबारक व ताला की बातें हैं। यहाँ पर ये याद रखें कि ये इल्मी बातों के मुतालिक है, और इल्मी बात वो है माजाब ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन की बातें लेकर तशरीफ लाए उन बातों को सुनने और समझने के मुतालिक यहाँ पर जिक्र किया जाता है। क्या उसका एहतमाम करना चाहिए, ये नहीं देखना चाहिए कि कौन है कैसा है। आजकल हम यही देखते हैं कि हमारी पसंद का अगर कोई आदमी हो तो हम बैठते हैं, और हमारी पसंद का आदमी नहीं हो तो हम चले जाते हैं। हाँ, मजबूरी हो, ज़रूरत हो जिसकी वजह से जाना पड़े, उसके मसाइल और है, बेएतनाई बेपरवाही उसकी सूरत हाल और है। तो ये इस आदमी ने बड़ा एहतमाम किया और एहतमाम करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में जाकर बैठ गया। दूसरा आदमी जो था उसको जैसा मैंने अभी बताया, उसका जी चाहा नहीं चाहा, फिर उसके बाद हुआ कि मैं चला जाऊंगा तो कोई क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे, इस वजह से वो शर्मा शर्मी में आखिर में जहां मजलिस खत्म होती थी वहीं पर वो बैठ गया। फजलसा खल्फहुम वमा सालिस, तीसरा आदमी जो था फाज वरा साहिबन, वो उसने पुश फिराई और पुश बेएतनाई की, बेपरवाही की, और बेपरवाही करने के बाद वो चला गया। यानी ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस का एहतमाम किया, ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम किया, ना वहाँ दीनी बातें जो बताई जा रही थी उसको हासिल करने का, बेपरवाही की चला गया वो। अभी मैं कह रहा था कि देखो ऐसी मजलिस आजकल हमारे यहाँ भी होती है, तो उस सूरत में उस मजलिस को कदर करनी चाहिए और वहाँ बैठना चाहिए और गौर से सुनना चाहिए। गुफ्त वो गुफ्त अल्लाह बुवत, उनका कहना ये अल्लाह की बात है, इसलिए मैंने कहा था कि दीनी तालीम के मुतालिक और दीनी बातों के मुतालिक है। दुनियावी मजलिस लगी हुई हो उसका ये हुक्म नहीं है। गुफ्त वो गुफ्त अल्लाह बुवत गरचे अज हल्कों में अब्दुल्ला बुवत, अगरचे ये किसी इंसान के जबान से आवाज़ निकल रही है लेकिन ये अल्लाह तबरक व तआला की बातें हैं, दीन की बातें हैं, कुरान की बातें हैं, हदीस की बातें हैं, मसले मसाइल की बातें हैं, ये सब अल्लाह तबरक व तआला की बातें हैं, इसका एहतराम करना चाहिए। फाद वरा साहिबन, वो चला गया। फलम्मा फरग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस खत्म हुई तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वही आई, और वही आने के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया काला अला उखबिरुकुम अन नफर सलासा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मजलिस में सहाबा बैठे हुए थे उनको कहा कि अरे देखो सुनो, क्या मैं तुमको तीन आदमी का वाकया ना सुनाऊं, अभी अभी यह जो हुआ है अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे बताया है, क्या तो अला उखबिरुकुम, क्या न खबर दूं मैं तुमको तीन आदमियों के मुतालिक। अम्मा अहदहुम, उन तीनों में से एक ने फआवा इलल्लाह, उसने पनाह पकड़ी अल्लाह की तरफ,
यानी अल्लाह की बातों की तरफ, कुरान की तरफ, हदीस की तरफ, वही की तरफ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की तरफ एहतमाम किया, और एहतमाम करके अपने सारे कामकाज को छोड़कर, अपनी सारी ज़रूरतों को छोड़कर वो आकर बैठकर अल्लाह तबारक व तआला की बातों की तरफ मुतवज्जे हुआ, गोया कि ये अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होना है। इस वक्त मैं और आप, अगरचे इतनी हमारे अंदर सलाहियत और इस्तेदाद नहीं है, लेकिन हम चूंकि अल्लाह तबारक व तआला के दीन की बातों की तरफ छोड़ छाड़ कर यहाँ पर आए हुए हैं, इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला की बातों की तरफ हम मुतवज्जे हैं, पनाह हासिल कर रहे हैं, ठिकाना हासिल कर रहे हैं, हिदायत हासिल करते हैं। इन्नल्लाह फ़आवाहुल्लाह, बस अल्लाह तबारक व तआला ने भी उसको पनाह दी, ठिकाना दिया, यानि जैसा उसने अल्लाह तबारक व तआला के बातों की अहकामात की उसने इज्जत की, एहतराम किया, अल्लाह तबारक व तआला ने उसका भी एहतराम किया, और अल्लाह तबारक व तआला ने उसको इल्म दिया, मारिफत दी, नूरानियत दी और जन्नत दी, गुनाह को माफ़ किया, और अल्लाह तबारक व तआला ने रजामंदी अता की। फ़आवाहुल्लाह, अल्लाह तआला ने उसको ठिकाना दिया। वमल आखर, ये तो एक आदमी का हुआ, दूसरा आदमी वामल आखर फस्तहिया, उसने हया की, हया शर्म के माने में, यानी वो बैठना खालिस इल्म को हासिल करने के लिए, खालिस तवज्जो के साथ अल्लाह तबारक व ताला की बातों को सुनने के लिए, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस को इल्म हासिल करने के लिए, नूरानियत हासिल करने के लिए वो नहीं बैठा, बल्कि फस्तहिया यानी उसने हया की, शर्म की। जो वैसे जैसा मैंने अभी बताया कि मैं अगर चला जाऊंगा तो कोई क्या कहेगा, जैसे मस्जिद में जाते हैं और फिर फंस जाते हैं कि अब चले जाएंगे तो लोग क्या कहेंगे, तो इस तरीके से फस्तहिया, उसने हया की। फस्तहियल्लाहु मिन्हु, बस अल्लाह जल्ला जलालहु वमन वालों ने भी उसके साथ हया का मामला किया, यानि अल्लाह तबारक व तआला तो दिलों की बातों को भी जानता है, कौन इखलास के साथ कर रहा है, कौन बगैर इखलास के कर रहा है, अल्लाह के सामने है। इखलास वालों को तो अल्लाह ताला ने माफ कर दिया, ये जब बैठा था तो इखलास की वजह से नहीं बैठा था, खालिस अल्लाह की वजह से नहीं बैठा था, बल्कि क्या शर्म की वजह से बैठा था। तो अल्लाह तबारक व ताला को भी शर्म आई कि मैं इन सबकी तो मगफिरत करूँ और उस एक की मगफिरत ना करूं, ये मेरी हया के खिलाफ है। इस वजह से उसने जैसे हया का मामला किया, अल्लाह तबारक व तआला ने भी उसके साथ हया का मामला किया। हाफिज़ इब्न हज़र रहमतुल्लाह ताला अलैह वगैरह की यही राय है। अब यहां पर एक दूसरा मसला जरा अहम सा है, उसका सिर्फ इशारा करता हूं कि हया करना, शर्म करना, ये तो हमारी आदत, हमारे अखलाकों में से, अल्लाह तबारक व तआला के अखलाक में तो ये चीज़ें नहीं हुआ करती। तो उसका जवाब ये है कि मुशाकला के तौर पर यहाँ पर कहा गया, जैसा हया की वजह से हमारी जो शर्म और जो हालात होती है, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके मुतालिक हमारे हालात के मुतालिक समझाने के लिए बताया कि इस तरीके से अल्लाह ने जिक्र किया। एक दूसरा, दूसरी तौजीह भी यहाँ पर की गई है जो दूसरे शुबा से नकल की जा रही है, और वो ये है कि वो आदमी जो था, पहले आदमी ने तो खाली जगह को हासिल करने के लिए आगे बढ़ गया और आगे बढ़कर बैठ गया, वो दूसरा आदमी जो था वो उसकी तरह आगे बढ़कर नहीं बैठा, बल्कि शर्म की वजह से जहाँ उसको जगह मिली वहीं बैठ गया। तो उसमें पहली सूरत में तो शर्म की वजह से कि लोग मुझे क्या कहेंगे, वो शर्म थी, यहाँ ये शर्म नहीं, बल्कि लोगों के सामने मैं कैसे जाऊँगा, बड़े बड़े हजरात, बड़ी बड़ी अकाबरीन, बड़े बड़े लोग बैठे हुए हैं, मैं उनके सामने नहीं जाऊँ, चलो मैं तो पीछे जाकर बैठ जाता हूँ, इसलिए वो तवाज़ुअन पीछे बैठ गया। ये मतलब है हया का। लेकिन मैंने जैसा भी बताया कि हाफिज़ इब्न हज़र रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं ये बात नहीं है, बल्कि मैंने जो पहला मतलब बताया वही बात है। लेकिन एक दूसरा मतलब है, ये भी अच्छा है, कि उसने उस शर्म की कि मैं ये अकाबरीन, ये लोग किताबों लेकर बैठे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर पहले से बैठे हैं, मैं क्यों उनसे आगे पहुंच जाऊं, चलो मैं यहीं बैठ जाता हूं, मैं तो छोटा आदमी हूं, यहीं बैठ जाता हूं, यहीं बैठ कर सुन लाऊं, इसने गोया के तवाज़ु की। फस्तहिया, बस अल्लाह तबारक व तआला ने भी
इसके साथ ये मामला किया कि सबको जो दिया उसको भी अल्लाह तबारक व तआला ने दिया और अल्लाह तआला ने उसकी भी मगफिरत फरमा दी। वो बात अलग हो समझ में आ गया है। तीसरी बात है, इसमें भी एक और नुक्ता है, वो ये है कि इसने तवाजु की तो अब दोनों में सवाब किसको ज्यादा मिला, पहले वाले को या दूसरे नंबर वाले को? समझ में आ रहा है क्या? नहीं तो बाज़ात फरमाते हैं कि इसने तवाजु की और अल्लाह तबारक व ताला को तवाजु बहुत ज्यादा पसंद है, इस वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने इसको ज्यादा मर्तबा दिया, ज्यादा फजीलत अता फरमाई। बहरहाल ये तो दोनों के मुतल्लिक गुजर गया। फस्तही अल्लाहु मिन्हु वमल आखर, फस्तही अल्लाहु मिन्हु में एक चौथी बात भी है और वो ये है कि जब उसका का इखलास की वजह से नहीं बैठा था तो अल्लाह के यहाँ तो इखलास की कदर होती है, और बगैर इखलास के होता है तो उसको रद्द कर दिया जाता है, फेंक दिया जाता है। नमाज के मुतल्लिक भी, नेक काम के मुतल्लिक भी आता है कि अगर कोई नेक काम करो और अल्लाह को राजी करने के लिए ना करो तो कुछ सवाब नहीं मिलता। यहाँ पर ये आदमी भी तो अल्लाह के रजा के लिए नहीं बैठा था बल्कि शर्म की वजह से बैठा था। तो कहा कि बात सही है लेकिन फस्तही अल्लाह मिन्हु, अल्लाह तबारक व तआला ने ये सोचा कि मैं जब इनके सबके ऊपर रहम कर रहा हूँ तो उसके पास बैठा हुआ एक आदमी, उसको मैं कैसे छोड़ दूँ, चलो मैं भी इसको क्या है रहम करता हूँ, उसकी मगफिरत करता हूँ, उसका इकाब और सजा या उसको क्या है उसकी इबादत को उसके काम को मैं रद्द नहीं कर रहा। समझ में आ गया। इसी वजह से कहा जाता है कि अल्लाह वाले जो है उनकी मजलिस में उनके पास जाना चाहिए, बैठना चाहिए, ताल्लुक रखना चाहिए। हुम रिजालुन, ये ऐसे आदमी है, ला यशका जलीसुहुम, कि इनके पास खालिस बैठने वाला भी महरूम नहीं होता। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जब रहमत के झोंके आते हैं, मगफिरत के झोंके आते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला उसमें सबको शामिल कर लेता है और सबको माफ कर लेता है और सबको नवाज देता है। वलम अल्लाह तआला ने समझी उसे व मलाखर, ये तीसरा आदमी है, फआरजा, तो उसने अल्लाह की बातों से एराज किया, अल्लाह के रसूल की बातों से एराज किया, अल्लाह के रसूल की हदीसों से एराज किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस से बेपरवाही की। फआरजल्लाहु अन्हु, अल्लाह तबारक व तआला ने भी उससे एराज किया, अल्लाह तबारक अल्लाह तआला की बातों से उसने बेपरवाही की, अल्लाह तआला ने उससे बेपरवाही की, यानी उसकी मगफिरत नहीं फरमाई। तो ये बात इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मजलिस का अदब करना चाहिए और मजलिस के अदब में जाकर बैठ जाना चाहिए। जी